18 मई 2016 इजिप्ट एयरलाइन का पैसेंजर प्लेन एयरबस 320 पेरिस से 66 लोगों को लेकर इजिप्ट के शहर कायरा के लिए रवाना हो चुका होता है और प्लेन 3 घंटा 40 मिनट का सफर तय भी कर चुका होता है। और जब प्लेन मंजिल से सिर्फ 20 मिनट की ही दूरी पर होता है, अचानक से यातायात केंद्र से एयरप्लेन का संपर्क टूट जाता है और प्लेन हवा में ही गायब हो जाता है। ऐसा माना जाता है कि हो सकता है कि प्लेन आतंकवादियों ने हाईजैक कर लिया हो और ऐसा भी माना जाता है कि शायद प्लेन दुर्घटनाग्रस्त हो गया हो। लेकिन आज तक भी इस प्लेन के रहस्य को, प्लेन कहां गया, आज तक भी पता नहीं लग पाया है। ये इंटरेस्टिंग फैक्ट आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें।